बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इरफान बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान। तो उम्मीद करें ना सब भाई दोस्त खैर खैरियत से होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आज वीडियो का आगाज़ करते हैं मोहम्मद इरफान गोट फार्म से। आज दोस्तों के लिए माशाल्लाह प्योर गुलाबी वाइट कलर के बकरे दोस्तों को दिखा रहे हैं। माशाल्लाह आज दोस्तों का दिल बहुत खुश करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी प्राइस भी दोस्तों को बता देंगे और जो है ना ये इसका वज़न भी आपको बता देंगे दोस्तों को कितने वज़न वाले हैं और कितने बारे अल्हम्दुलिल्लाह। और चीज़ क्वालिटी भी चेक करें माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। और सबसे पहले मेरी ये रिक्वेस्ट है, मेरे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो मेरे यूट्यूब चैनल को और सब्सक्राइब करें और लाइक करें। और ये देखें माशाल्लाह और कितना खूबसूरत हसीन बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों को रोज़ नई नई वीडियो लगाते रहते हैं, देखते हैं उसे माशाल्लाह। ये जो है ना और 130 केजी से और 140 केजी इसका ज़िंदा लाइव वज़न है माशाल्लाह। और ये देखें माशाल्लाह। और सबसे पहले मेरी यही रिक्वेस्ट है, मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और लाइक करें। ये देखें माशाल्लाह। और बकरे भी देखें माशाल्लाह कितना बकरे भार है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसकी प्राइस भी दोस्तों को बता देते हैं माशाल्लाह। ये टोटल जो है ना 30 बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। और इनमें कुछ 6 दांत भी है और 4 दांत भी है और 2 दांत भी है माशाल्लाह। इसकी हाइट भी चेक करें और प्योर वाइट कलर के। और एक बकरा जो है ना शेरापरंट में और एक जो है ना डब्बे में है माशाल्लाह। 2 बकरे इसमें शेरापरंट के अल्हम्दुलिल्लाह। बकाया जो है ना सभी के सभी वाइट कलर के अल्हम्दुलिल्लाह। और कोई भाई आना चाहता है मोहम्मद इरफान गोट फार्म से आएँ और विजिट करें। अपनी मर्ज़ी से जानवर खरीद कर सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। और कितना हसीन खूबसूरत अल्हम्दुलिल्लाह। असल चीज़ गुलाबी यही होते हैं बकरे माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। और इसका लाइव वज़न भी आप दोस्तों को बता दिया है। और वीडियो मेरे आराम से देखेगा आपका बहुत दिल खुश हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। रोज़ मैं नई नई वीडियो लगाता रहता हूँ, आप वीडियो मेरी देखते रहते हो तो माशाल्लाह। ये चीज़ भी चेक करें, क्वालिटी भी देखें अल्हम्दुलिल्लाह। और सभी के सभी 2 दांत और 2021 के लिए कुर्बानी के लिए फार सेल है। और कोई भाई सीज़न अपना लगाना चाहता है और आए मोहम्मद इरफान गोट फार्म से अपनी मर्ज़ी से जानवर खरीद कर सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। और लोकेशन भी मेरी डेरा गाजी खान है और व्हाट्सअप नंबर भी मेरा स्क्रीन के ऊपर लिखा होगा अल्हम्दुलिल्लाह। और जहाँ भी मंगवाना चाहते हो मंगवा सकते हो। कार्गो की सहूलत भी आल पाकिस्तान में होती है, जहाँ भी मंगवाना चाहते हो मंगवा सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह। और चीज़ भी चेक करें, क्वालिटी भी देखें अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। चीज़ें भी चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह, क्वालिटी भी देखें अल्हम्दुलिल्लाह। आप दोस्तों को प्राइस भी बता देंगे और वीडियो मेरी आराम से देखिएगा। प्योर वाइट कलर के बकरे अल्हम्दुलिल्लाह अपने फार्म के। ये देखें माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। आप दोस्तों को लाड अच्छी आप दोस्तों को दिखा रहे हैं। और मेरी वीडियो भी आराम से देखेगा, आपका बहुत बहुत दिल खुश हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। और प्योर गुलाबी नस्ल के ओरिजिनल चीज़ और 130 केजी से और 140 ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटे के निशान को दबाना ना भूलें माशाल्लाह। और सबसे पहले मेरी यही रिक्वेस्ट है, मेरे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो मेरे यूट्यूब चैनल को और मोहम्मद इरफान गोट फार्म को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। और अच्छा सा एक कमेंट भी दे देना माशाल्लाह। आप दोस्तों को ताकि दिल भी खुश हो जाए अल्हम्दुलिल्लाह। और नए नए वीडियो लगाते रहते हैं और माशाल्लाह 24 घंटे हमारे पास हज़ारों के जानवर दस्तयाब होते हैं माशाल्लाह, हज़ारों की तादाद माशाल्लाह। ये चीज़ भी चेक करें, इसकी हाइट भी देखें माशाल्लाह। और कितना भारे बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। प्योर गुलाबी नस्ल के 30 बकरे आप दोस्तों को दिखा रहे हैं। और प्राइस भी बता देंगे अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो मेरी आराम से देखेगा अल्हम्दुलिल्लाह। और जानवर भी आपको माशाल्लाह दिखाते रहते हैं, वो भी आप दोस्त मेरी वीडियो देखते रहते हो। और जो है ना सब भाई जितना भी दोस्त मेरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो आराम से देखेगा, आपका बहुत बहुत दिल खुश हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। और रोज़ मैं नई नई वीडियो लगाता रहता हूँ, आप दोस्त भी देखते रहते हो सो माशाल्लाह। ये चीज़ भी चेक करें, क्वालिटी भी देखें अल्हम्दुलिल्लाह। कितना भारे बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। और प्योर जो है ना वाइट कलर के अल्हम्दुलिल्लाह और गुलाबी नस्ल के माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। ओरिजिनल चीज़ यही होती है। ये देखें माशाल्लाह कितना हाइट और लंबाई वाले बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और कोई भाई आना चाहता है विज़िट करने के लिए आए मोहम्मद इरफान गोट फार्म से आए, विज़िट करें और अपनी मर्ज़ी से जानवर खरीद कर सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। और जानवर भी चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह। और जानवर से ऊपर भी आपने वीडियो देखनी है, जैसे जानवर होते हैं ना उस तरह की और वीडियो देखें माशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और घंटी वाले बटन को भी दबा दें माशाल्लाह। आए मोहम्मद इरफान गोट फार्म से
और विजिट करें, अपनी मर्ज़ी से जानवर खरीद कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और लोकेशन भी मेरा डेरा गाजी खान है और व्हाट्सअप नंबर भी मेरा स्क्रीन के ऊपर लिखा होगा अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, टोटल जो है ना 30 बकरे आप दोस्तों को दिखा रहे हैं माशाल्लाह। और इसकी हाइट भी चेक करें, लंबाई भी चेक करें माशाल्लाह। कोई भाई आना चाहता है मोहम्मद इरफान गोट फार्म से आएँ और विज़िट करें, अपनी मर्ज़ी से जानवर ख़रीदें माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह। आप दोस्तों को इसकी प्राइस भी बता देते हैं और जो है ना इसकी प्राइस और माशाल्लाह ये आपको मिलेंगे 95,000 पुट्ठे से मिलेंगे। आप दोस्तों को प्राइस भी बता दिए माशाल्लाह। बड़े बकरे और प्योर गुलाबी ओरिजिनल चीज़ माशाल्लाह। कोई भाई आना चाहता है 2021-22 के लिए बकरे लेने के लिए और छोटे बच्चे वो भी मिल जाएंगे 3 माह 4 माह के। और अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह के हमारे पास जानवर मौजूद होते हैं, 24 घंटे दस्तयाब हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और कार्गो की सर्विस भी आल पाकिस्तान में होती है, जहाँ भी मंगवाना चाहते हो मंगवा सकते हो। ये देखें माशाल्लाह। और प्योर गुलाबी की निशानी असल तो यही होती है। ये देखें माशाल्लाह कितना भारे बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी हाइट भी चेक करें और टोटल जो है ना 30 बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। कोई भाई आना चाहे मोहम्मद इरफान गोट फार्म से आएँ और विज़िट करें और माशाल्लाह अपनी मर्ज़ी से चुन जानवर लें। और इसकी प्राइस भी दोस्तों को बता दीजिए, ये आपको मिलेंगे 95,000 पुट्ठे से मिलेंगे माशाल्लाह। और चीज़ भी चेक करें, क्वालिटी भी देखें अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। और वीडियो ख़त्म करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।